इसका नाम पंच है, जिसे उसकी माँ ने ही ठुकरा दिया और जिसने पिछले 7 महीनों से माँ का प्यार महसूस नहीं किया। और बाकी बंदरों ने भी इसको नहीं अपनाया। जीवन में अकेला और शांत। इसके पास जो सॉफ्ट टॉय है उसे ये अपनी माँ मानता आया है। जब भी कोई मुसीबत और परेशानी होती है तो पंच अपने सॉफ्ट टॉय को बताता है और अक्सर आसमान में देखकर अपनी माँ को याद करता है। यह संदेश उनके लिए है जो व्यक्तिगत व्यस्तता के चलते अपनी माँ को समय नहीं देते। जितना हो उनके साथ वक्त गुजारिए, क्योंकि माँ का कोई विकल्प नहीं होता।